मामा मेरी पिकॉक उड़ रही है, देखो कैसे उड़ रही है। गिरा दिया। अब कहाँ से आएगा वापस, कौन लेके आएगा? मम्मी आप लेके आओगी? मैं तो नहीं लेके आऊंगी, कितना गहरा है ये देखो। मैं जाऊंगी इसमें तो गिर जाऊंगी, मैं नहीं जा रही। Please, नहीं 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 मम्मा। मैं नहीं जा रही। क्यों फेंका फिर तुमने नीचे? ठीक है मैं अपने पापा से कहती हूँ। पापा पापा क्या? मेरा उधर टॉयज गिर गया है। कहाँ गिर गया? वहाँ गिर गया, पापा उठा के ले आओ ना। उठा के लाना है। हाँ पापा। ठीक है मायरा, मैं अभी लेके आता हूँ। ये लो मायरा, खुश हो मायरा? हाँ अब मत फेंकना, ठीक है?